चिडिया का बेटा कुकू और कबूतर का बेटा कीकी खेर रहे थे के वहाँ जगू कवा अपनी मोटर बाइक ले कर आ जाता है देखो देखो मेरे पापा ने मुझे नई बाइक ले कर दी है ये बहुत तेज दोड़ती है और मैं तो इसे हवा में भी उचाल सकता हूँ जगू पलीज हमें भी अपनी मोटर बाइक चलाने दो मुझे भी मैं भी चलाओंगा ना ना मेरे बापा ने मुझे मना किया है मैं किसी को अपनी बाइक नहीं दूँगा तुम भी अपनी अपनी ममा से को हो वो भी तुम्हें मोटर बाइक ले दे ऐसा कहते हुए जगू कवा वहां से चला जाता है ममा मुझे भी ले कर दें मुझे भी मोटर बाइक ले कर दें क्या जिद लगा रखी है बेटा, आपके पापा आने वाले हैं, उन्हें बताना, कीकी के पापा भी आ जाते हैं, क्या बात हो रही है मा बेटे में, यह आपका बेटा शाम से जिद कर रहा है, कि मुझे मोटर बाइक लेनी है, नहीं मेरे बचे, अभी आप बहुत छोटे हो, तो मैं आपको मोटर बाइक ले दूँगा, जगुबी तो छोटा ही है, उसके पापा ने उसे मोटर बाइक ले दी है, जगुबी तो छोटा ही है ममा, प्लीच मुझे भी ले दें, और फिर कुकु भी अपनी ममा को तंग कर रहा था, और उसे मोटर बाइक लेने की जिद कर रहा था बेटा मेरे पास तो इतने पैसे ही नहीं है कि मैं आपको मोटर बाइक ले कर दूँ अगर होते भी तो आप अभी बहुत छोटे हो सब बड़े होगे एक मैं ही अभी छोटा हूँ ऐसा कहते हुए कुकू अपना मू दूसरी तरफ करके सो जाता है चिडिया और हर्याल दूसरी तोती बैठी हुई थी दोर से जगू कवा मोटर बाइक भगाते हुए आता है और उनके पास आकर वन वीलिंग करता हुए गुचर जाता है ये कवा किसका बेटा है कितने बुरे तरीके से मोटर बाइक चला रहा है ये कालू और गोरी का बेटा जगू है मैं अभी जाकर इसकी मम्मा को बताती हुँ गोरी बेहन वो बहुत तेजी से वन वीलिंग करते हुए हमारे पास से गुचर था वो अभी छोटा है वो चोट भी लगवा सकता है तुम सब चलते हो मेरे बेटे से सब चलते हैं अगर उसके बापा ने उसे बाइक ले ही दी तो आप सब के पेट में क्या तकलीफ है भलाई का तो जमाना ही नहीं मैं आपको समझाने आई थी और आप उल्टा मुझे ही बुरा भला कह रही है चाल चाल भागी यहां से बड़िया इस सियानी चिडिया वहां से चली जाती है जगू पूरे जंगल में बाइक भगाता कभी इधर तो कभी उधर चाचा चम चम मेरी बाइक का सालेंसर नकाल दें मोगर बेटा फिर यह बहुत शोर करेगी इसलिए तो मैं कहता हूँ आप निकाल दें मुझे अच्छा लगेगा फिर जगू अपनी मोटर बाइक का सालेंसर निकलवा लेता है अब तो जगू की मोटर बाइक ऐस शोर कर रही थी जैसे जंगल में कोई तूपान आया हो आज दूसरे जंगल जाता हूं और वहां के पखशियों को अपनी मोटर बाइक दिखाता हूं ऐसा सोचते हुए जगू दूसरे जंगल जाता है वो नदी के पास से गुजरते हुए वन वीलिंग कर रहा था कि उसकी बा पास ही था शोर सुनकर वो वहां आती है अरे ये तो कवे का बेटा है भागी भागी बुल्बुल गौरी कवे के घड़ जाती है वो दस्तक देती है मोटी क्या बात है क्यूँ आई हो मेरी नींद खराब करने गौरी गोरी तुमहारा बेटा मोटर पाइक से गिर गिरा है क्या बुल-बुल ये तुम क्या गह रही हो गोरी रौने लग जाती है बुल-बुल कहा है मेरा जगू मेरा जगू ठीक तो है वो नदी के पास गिरा पड़ा है गोरी भागती है का लुकवा भी आ गया था वो दोनों अपने बेटे को उठा कर घर ले आती है काफी देर गुजर जाने के बाद जगू को होश आती है डॉक्टर चील मेरा जगू ठीक तो है हाँ इसकी जान बच गई है मगर इसकी टांग तूट गई है मैंने पटी बांध दी है मगर अब कभी भी ये खड़ा नहीं हो सकेगा चील दी कुछ करें जितने चाहो पैसे ले लो मगर मेरे बेटे को ठीक कर दो कालू अगर इतनी छोटी सी उमर में इसे इतनी बड़ी बाइक ले कर दोगे तो ऐसा तो होगा चील वहां से चली जाती है गोरी और कालू रो रहे थे वो खुद को दोशी समझ रहे थे क्योंके उन्होंने अपने हाथों से अपने बेटे को अपाहिज बना दिया था मगर गुजरा समय अब लोट कर नहीं आने वाला था गीत गाते खेलते हुए और एक दूसरे से प्यार जताते हुए वो कवे जा रहे थे वो अपने लिए नया घर बनाने जा रहे थे क्योंके वो आज ही पिछले जंगल से आये थे ये जगा ठीक है हम इसी पेड़ पर घर बनाने का काम शुरू करते हैं क्या तुम मेरी मदद करोगी घर बनाने में नहीं बिल्कुल भी नहीं मैं थकी हुई हूँ मैं वहाँ धूप में सोने जा रही हूँ हाँ ठीक है तुम सो जाओ और मैं बनाता हूँ एक सुन्दर सा खार गोरी कवी थोड़ी दूर एक जगा धूप में लेट कर सो जाती है और कवा घर बनाने का काम शुरू करता है वो छोटी लकडियां अकठी करता है वो तिंके लगाता है फिर कवा सूखी हुई घास से वो तिंके सिलाई करता है एक परावासी कवा जिसके साथ उसके चार पांच ओर भी साती थे वो म्यूजिक बजाते हुए गाते हुए जा रहा था जो उसी जगा से थोड़ी दूर रुखते हैं बड़ा कवा जो दिखने में सुन्दर भी था वो नाच रहा था कालू कवा तो इधर उधर देखे बिना अपने काम में लगा हुआ था मगर गोरी कवी जाग जाती है यह आवाज कहां से आ रही है? मेरा तो नाचने को दिल कर रहा है कवी नाचती है, वो नाचती हुई उस आवाज की दिशा में जाती है और उन कवों के पास जाकर नाचने लगती है वो तो धुन में खो जाती है सब कवे उसका नाच देकर बहुत खुश थे सब उसे देख रहे थे वाँ वाँ क्या खूब नाच है ऐसा नाच जिसे देखने को शहर वाले पक्षी तरसते हैं ऐसा कोई भी पक्षी नहीं कर सकता सबसे अलग सबसे सुन्दर नाच है तुम्हारा शुकरिया मेरी इतनी तारीफ का शुकरिया मगर मैं अपने कालू के लिए नाच रही थी वो वहाँ थोड़ी दूर मेरे लिए घर बना रहा है लकडियों का तूटा हुआ खारे ये कैसी हो सकता है इतना सुन्दर नाचने वाली कवी तूटे हुए लकडियों के घर में कैसे रहेगी हमारे साँ चलो और जिन्दगी के मचे लो सब तुम्हारी एक जलक देखने के लिए बेताब है थोड़ा सोचने के बाद गोरी एक चिठी लिकर वहां रखती है और उन पर आवासी कवों के साथ चली जाती है बन गया घर बन गया गोरी ये घर देखकर बहुत खुश होगी कहा हो आओ यहां आओ मैंने नरम नरम खा से बिस्तर भी बना लिया है घर भी बन गया है कहा हो आजाओ कवा इधर उधर देखता है मगर उसे अपनी कवी कहीं भी दिखाई नहीं दे रही थी फिर उसे थोड़ी दूर एक चिठी मिलती है जो गोरी ने लिखी थी मैं जा रही हूँ मैं शेहर वाले पक्षियों के साथ कुछ दिनों के लिए शेहर की जिंदगी देखने जा रही हूँ कवा रो रहा था वो चली गई वो मुझे छोड़ कर चली गई ये घर मेरे किस काम का जिसमें तुम ही मेरे साथ नहो कहा हो कहा हो तुम कवा ऐसे अपनी कवी को ढूंडता हुआ उड़ता है वो पहाडों में जाता है वो समंदर के उपर से गुजरता है वो ठक जाता है और फिर कवा वेराने में जाता है और ठंडे जंगल में पहुंचाता है कहा हो तुम कहा हो मैं तुम्हें ले ले आया हूँ मेरे पास आओ मैं यहा हूँ वो ठंड से ठटर रहा था रात ही वो ठंडी बरफ पर बैठा हुआ अपने पाऊं उपर नीचे बार-बार कर रहा था मुझे जाना होगा मुझे और आगे जाना होगा कवा फिर से उढ़ता है, कवी नाच रही थी, वो एक डांस कलम में नाच रही थी और फिर वही कवा जो उसे लाया था उसे उठा कर बाहिर फैंक देता है खेल खतम हुआ, अब तुम जा सकती हो मगर कहा, बाहिर बहुत ठंड है तुम जहां से आई हो वहां जा सकती हो दरवाजा बंध हो जाता है ये मैंने क्या कर दिया मैंने अपने कालू को छोड़ दिया शहर के लालच में मैंने अपने कालू का दिल तोड़ दिया वो रोती हुई जा रही थी और कालू कवे की तस्वीर बार-बार देख रही थी कुछ सोच कर वो अपने पंख एक रसी से बांध लेती है और एक उनजी बिल्डिंग से छलांग लगाने का सोच दी है वो तियार थी वो छलांग लगाने ही वाली थी के पीछे से कालू कवा आकर उसे पकड़ लेता है ऐसे साथ छोड़ कर ना जाना हम साथ जिएंगे, साथ मरेंगे रोती हुई कवी कालू के गले लग जाती है और वो वापिस उड़ती है वो वापिस उसी जगा जाती है जहां कवे ने अपनी कवी के लिए सुन्दर और सुरक्षत घर बनाया था मैं भूल गई थी मगर मैं नहीं भूला था इसलिए तो मैंने तुम्हें ठोंड लिया फिर वो हमेशा साथ रहने का वादा करती है